السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها آمين معزز محترم حاضرین مجلس دینی اور اسلامی بھائیوں پردہ نشین خواتین اسلام ہمیں سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک لہ خالق کائنات مالک ارض و سما احکم الحاکمین اللہ عز و جل کی تعریف و توصیف بڑائی و کبریائی اور حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے جو ہمارا خالق مالک اور پالنہار ہے جس نے ہم پر بے شمار انعامات اور احسانات فرمائے ہیں جن کو ہم شمار بھی نہیں کر سکتے گن بھی نہیں سکتے اس کے بعد انگنت درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام انبیاء و مرسلین پر خصوصاً سید الانبیاء والمرسلین شافع المذنبین رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ جنہیں رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا اور اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد معزز محترم سامعین کرام آج کے اس پروگرام کے لیے میں جس موضوع کے تحت آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہم میں سے سب کی ضرورت ہے کون انسان ایسا ہے جس کو دنیا میں سکون اور آخرت میں جنت نہیں چاہیے کون ایسا شخص ہے جو یہ کہہ دے سکتا ہو کہ ہم کو مکمل سکون حاصل ہے ہم کو کسی سکون کی ضرورت نہیں سکون ہم میں سے ہر شخص کی ضرورت ہے کیونکہ آدمی کو سکون ملے گا تو اللہ کی عبادت کرے گا آدمی کو سکون ملے گا تو اللہ رب العالمین نے جو ذمہ داریاں عائد کی ہیں اس کو ادا کرے گا آدمی کا جب ذہن ڈسٹرب ہوتا ہے دل مضطرب رہتا ہے تو اس کی زندگی کے سارے نظام درہم برہم ہو جاتے ہیں اس لیے اس موضوع کو سمجھنا بہت ضروری ہے انشاءاللہ میں مختصر وقت میں 10 پوائنٹ آپ کے سامنے رکھوں گا سکون کیسے حاصل کریں سکون کمانا اور مفہوم کیا ہوتا ہے
आप हजरात तवज्जो के साथ समाप्त फरमाएं। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि सुकून का माना क्या होता है। अरबी जुबान के अंदर सुकून का माना होता है अलहुदू वसंत, खामोशी, ठहराव, इत्मीनान। सुकून का ये माना होता है अरबी जुबान के अंदर। और इस सलाह शरीयत में सुकून का माना है अल्लाह रब्बुल आलमीन की लिखी हुई अच्छी और बुरी तकदीर पर राजी हो जाना। ये अगर हमारा अकीदा बन जाए कि अल्लाह ने हमारे नसीब में जो कुछ लिखा है सब हमारे लिए बेहतर है। लेकिन हमारा तरीका क्या होता है, अल्लाह ने जो तकदीर में लिखा है उसके खिलाफ हम तलाश करते हैं, सुकून उसके खिलाफ तलाश करते हैं। जबकि रब्बुल आलमीन ने फरमाया असा अन तकरहु शैयन व हुवा खैरुल लकुम व असा अन तुहिब्बु शैयन व हुवा शर्रुल लकुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया हो सकता है जिस चीज को तुम पसंद करते हो उसमें तुम्हारे लिए शर हो और जिस की चीज को तुम नापसंद करते हो उसमें तुम्हारे लिए भलाई हो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी तकदीर में जो कुछ लिखा है, अच्छा फैसला किया या हमारी नजर में वो बुरा है, सारी चीजों पर राजी हो जाना, इसी का नाम सुकून कल्ब है। एक दूसरा माना बयान किया जाता है इस्तकबालुल अहकाम बिल फरह। सुकून कल्ब का माना ये होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के जितने भी अहकाम हैं, जितने भी फरामीन हैं, अल्लाह ने हमारे बारे में जितने कवानीन बनाए हैं उन तमाम कवानीन पर दिल की रजाजोई के साथ अमल करने का नाम सुकून है। आप गौर कीजिए, किसी भी इदारे में आप काम करते हैं, किसी भी फैक्ट्री में आप काम करते हैं, आप अगर उस फैक्ट्री के तमाम कवानीन को बखुशी कबूल करके उसके मुताबिक काम करेंगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको कोई छेड़ेगा नहीं, आपको परेशान नहीं करेगा, आपको सुकून की जिंदगी वहां मिलेगी, आप काफी दिन तक वहां काम कर सकते हैं। यही हाल अल्लाह रब्बुल आलमीन का है कि अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में जो कुछ लिख दिया है उस पर राजी होकर के जिंदगी गुजारना, इसी का नाम सुकून है। इसीलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वरद बिमा कसम अल्लाह लक तकुन अगनन नास। अल्लाह ताला ने तुम्हारी तकदीर में जो कुछ लिख दिया है अच्छा या बुरा उस पर राजी हो जाओ, तुम दुनिया के मालदार तरीन शख्स बन जाओगे। दूसरी चीज ये कि सुकून बांटने वाला कौन है। आदमी दुनिया में कोई चीज जब तलाश करता है ना तो उस चीज को तलाश करते हुए सोचता है चीज मिलेगी कहां पे और अच्छी क्वालिटी में कहां मिलेगी, ओरिजिनल कहां मिलेगी। तो सुकून हकीकी मानों में, हकीकी तौर पर इस पूरी कायनात के अंदर, इस जमीन के अंदर, आसमानों के अंदर कोई अगर बांटने वाला है, कोई अता करने वाला है तो सिर्फ रब्बुल आलमीन है। अल्लाह के अलावा कोई सुकून दे सकता है? अल्लाह के अलावा कोई भी सुकून नहीं दे सकता। इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन कुलूब बनी आदम कुल्लहा बैन इसबईन मिन असाबिउर रहमान का कल्बिल वाहिद युसरिफु हैसु यशाउ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की 2654 नंबर की रवायत में फरमाया कि तमाम बनी आदम के दिल, तमाम इंसानों के दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान है, जैसा चाहता है पलटता रहता है, किसी को खुशी देता है, किसी को गम देता है, किसी को नेमत देता है, किसी को देकर आजमाता है, किसी से लेकर आजमाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ही हकीकी मानों में सुकून अता करने वाला है। कायनात के अंदर अल्लाह के सिवा कोई सुकून अता नहीं कर सकता। तीसरी चीज, सुकून तो अल्लाह रब्बुल आलमीन देने वाला है, सुकून तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अता करने वाला है। तीसरा सवाल यह पैदा होता है कि सुकून की जगह कौन सी है। हमारा जो जिस्म है, हमारी जो बॉडी है, हमारे जो आजा हैं, जिस्म के आजा में सुकून कहां पाया जाता है, किस जगह सुकून मौजूद होता है तो पूरा जिस्म पर सुकून हो जाता है। यह तीसरा सवाल है, सुकून कहां रहता है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अला व इन फिल जस्द मुज़गा इज़ा सलहत सलहल जस्द कुल्लु व इज़ा फसदत फसदल जस्द कुल्लु। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस्म के अंदर एक छोटा सा गोश्त का टुकड़ा है,
जिस्म के अंदर छोटा सा गोश्त का टुकड़ा है, जब तक वो सही रहता है पूरा जिस्म सही रहता है। जब वो खराब हो जाता है तो जिस्म खराब हो जाता है, जिस्मानी मर्ज भी इसको लग जाता है, रूहानी मर्ज भी लग जाता है। अला वही अल कल्ब, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो दिल है। तीसरी बात क्या मालूम हुई कि सुकून की असल जगह दिल है। अगर दिल सही है तो आप अच्छे काम करेंगे, दिल आपका पाकीजा है तो आप नेकी के काम करेंगे, दिल खबीस हो गया, रूह खबीस हो गई तो आप गुनाहों के काम में ज्यादा दिलचस्पी लेंगे। तो सुकून की असल जगह दिल है। चौथा सवाल यह है कि सुकून का असल वक्त क्या है। गौर कीजिएगा, बड़ी अहम बात है। सुकून का असल वक्त क्या है? जब इंसान को सुकून मिलता है, इस कायनात के अंदर अल्लाह ताला ने निजाम बनाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया कि दिन में कमाओ, रोजी तलाश करो, दौड़ धूप करो, कारोबार करो, रात को आराम करो। सुकून का असल वक्त रात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया फालिकुल इस्बाह वजअल अल-लैल सकना, अल्लाह रब्बुल आलमीन सुबह को फाड़ने वाला है, रात की तारीकी को फाड़ कर सुबह को नमूदार करने वाला, वजअल अल-लैल सकना, और रात को सुकून का वक्त अल्लाह ताला ने मुतय्यन कर दिया। दिन में काम करो, मेहनत करो, रात को आराम करो। रात ये सुकून का असल वक्त है। सुकून असल रात में ही मिलता है, क्योंकि सुकून का जरिया क्या है? नींद। जब तक आदमी को नींद नहीं आएगी, आदमी को सुकून नहीं मिलेगा। और गहरी नींद, प्यारी नींद, अच्छी नींद, फितरी नींद कब आती है? रात के अंदर आती है। मैं आपको बताऊंगा कि रात को अल्लाह ताला ने सोने के लिए क्यों बनाया। ये अल्लाह ताला ने कहा दिन में काम करो, रात में आराम करो, ऐसा क्यों कहा? ऐसा इसलिए कहा है कि रात में तीन ऐसी क्वालिटीज हैं, रात की तीन ऐसी खसूसियात हैं जो दिन में नहीं पाई जाती, और तीन खसूसियात नींद के लिए जरूरी हैं। आप गौर कीजिए, पहली खसूसियत यह है कि रात के अंदर तारीकी होती है। वजअलना लैल लिबासा, अल्लाह ने फरमाया हमने रात को लिबास बनाया। रात में तारीकी होती है, और असल नींद, असली नींद, फितरी नींद कहां आती है? अंधेरे में आती है, तारीकी में आती है। इसलिए आपने देखा होगा छोटे बच्चे, दो चार साल के बच्चे हैं ना, उनको नींद आ रही हो, रात में आप पूरी लाइट चालू कर दो, लड़ने के लिए तैयार हो जाते। छोटा बच्चा भी लड़ने के लिए तैयार हो जाएगा, आप सोने क्यों नहीं दे रहे हमको, इतनी रोशनी है, नींद नहीं आ रही है। क्योंकि रोशनी में आदमी को हकीकी नींद नहीं आती है। रात को अल्लाह ने तारीख बनाया ताकि अच्छी नींद मिले। दूसरी चीज, रात के अंदर खामोशी है। एक छोटा बच्चा भी सो रहा हो, उसके सामने आप बात करने लगे, चिल्लाने लगे, गुस्सा हो जाएगा, अब्बू आप हम सोने नहीं दे रहे, अम्मी आप हमको सोने नहीं दे रही है। तो नींद के लिए दूसरी चीज जो जरूरी है वो क्या है? खामोशी। और रात पुरसुकून हो जाती है। रात में सारे लोग कारोबार बंद करके अपने बिस्तर पर चले जाते हैं, तो रात में जो खामोशी नसीब होती है वो दिन में नसीब नहीं होती है। नंबर तीन, रात की तीसरी खसूसियत यह है कि रात के वक्त अल्लाह ताला मौसम ठंडा कर देता है। नींद के लिए ठंडक भी जरूरी है। जैसे अंधेरा जरूरी है, खामोशी जरूरी है, ऐसे ठंडक भी जरूरी है। ये तीनों चीजें अगर मैसर हो जाएंगी तो बेहतरीन नींद आएगी। हम और आप बंबई के अंदर रहते हैं, कभी कभार 2 बजे लाइट चली जाती है, 3 बजे लाइट चली जाती है, लोग आराम से एसी के मजे ले रहे हैं, फैन के मजे ले रहे हैं, लाइट गए हुए भी 10 मिनट नहीं गुजरा, सारी की सारी औरतें घर के दरवाजों पर आ जाती हैं, अंदर से निकल कर बाहर आ गई, लाइट गई, पंखा बंद हो गया, एसी बंद हो गई, और लोग मैदानों में घूमने लगते, इधर उधर चौराहों में घूमना शुरू कर देते, नींद नहीं आती है। क्यों? रात में अल्लाह ने ठंडक रखी है, और नींद के लिए ठंडक भी जरूरी है। रात को अल्लाह ताला ठंडी बनाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रात को ठंडक दी क्योंकि आदमी बेहतरीन नींद ले सके। रात को अल्लाह ने ठंडी बनाया, रात को अल्लाह ने तारीख बनाया, रात को अल्लाह ने खामोश बनाया ताकि इंसान की नींद मुकम्मल हो सके। इसलिए आपने देखा होगा जो लोग रात भर जागते हैं, दिन में नींद पूरी करते हैं, वो तंदुरुस्त नहीं रहते। रात की जो नींद होती है वो फितरी नींद होती है। तो ये चौथा सवाल था, सुकून का असल वक्त क्या है। पांचवा सवाल यह है
कि सुकून कौन सी जगहों में मिलता है, इसको भी याद कीजिएगा, सुकून कौन सी जगहों में मिलता है। मैंने इसके लिए तीन जगहों का तस्करा इसमें किया है। नंबर एक, सबसे ज्यादा सुकून आपको अगर कहीं मिलेगा तो वो वही जगह जहां आप बैठे हुए हैं, मस्जिद। मस्जिद ये सबसे ज्यादा सुकून की जगह हुआ करती है, क्योंकि यहां अल्लाह की रहमतों का नुजूल होता है, यहां लोग कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, यहां लोग अल्लाह की इबादत करते हैं, यहां लोग अपने गुनाहों की बख्शिश रब्बुल आलमीन से तलब करते हैं। इसलिए मस्जिदों के बारे में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अहब्बुल बिलाद इलल्लाह मसाजिदुहा, इस रूए जमीन पर सबसे ज्यादा बेहतरीन जगह अल्लाह की मस्जिद है। मस्जिदों में सुकून मिलता है। आप बाजार में घूम रहे हैं, मार्केट में घूम रहे हैं, या घर के अंदर झगड़ा हो गया, इख्तलाफ हो गया, नींद नहीं आ रही, अब मस्जिद में आप आके लेट जाइए, थोड़ी देर में आपको नींद आ जाएगी। आपको जो सुकून यहां मिलेगा ना, एयर कंडीशन कमरों में, होटलों में भी नहीं मिलेगा। इसलिए बहुत सारे लोग जब सफर करते हैं तो होटलों का इंतखाब नहीं करते, ठहरने के लिए, रात गुजारने के लिए होटल का इंतखाब नहीं करते, मस्जिद का इंतखाब करते हैं, उसकी टूटी चटाई पे सो जाएंगे। वो नींद जो मिलेगी वो होटलों में नहीं मिल सकती, माहौल भी गंदा, माहौल भी अच्छा नहीं होता, वो सुकून नहीं मिलता उनको। तो मस्जिदें ये सुकून की जगह हैं। सबसे ज्यादा सुकून इंसानों को अल्लाह की मस्जिदों में मिलता, सबसे ज्यादा सुकून मुसलमानों को अल्लाह की मस्जिदों के अंदर मिलता। नंबर दो, दूसरी जगह सुकून की कौन सी है, अल्लाह का जिक्र जहां होता है, जहां दीनी प्रोग्राम होते हैं, कुरान और हदीस की बातें जहां की जाती हैं, अल्लाह के फजल से आज दोनों चीजें यहां मौजूद हैं। अल्लाह के घर में भी हम बैठे हैं और अल्लाह का जिक्र भी हो रहा है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ अल्लाह के जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है। शायर कहता है, न दौलत से न दुनिया से न घर आबाद करने से, न दौलत से न दुनिया से न घर आबाद करने से, तसल्ली दिल को मिलती है तो रब को याद करने से, वो चैन सुकून कोई कहीं पाता नहीं है, वो चैन सुकून कोई कहीं पाता नहीं है, जो चैन सुकून सजदे में पाते हैं नमाजी। अल्लाह के जिक्र में सुकून है, जहां जिक्र की मजलिस होगी, कुरान हदीस की बात होगी, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का तस्करा होगा, अल्लाह की तौहीद का तस्करा होगा, वहां इंशाल्लाह आपको सुकून मिलेगा। नंबर तीन, तीसरी जगह सुकून की कौन सी है, हमारा अपना घर है। इसलिए जो लोग अच्छे होते हैं, नेक होते हैं, शरीफ होते हैं, वो रात होते अपने घर आ जाते हैं, अपने घर में बैठ आकर जैसे घर में दरवाजा खोलते हैं, बच्चा दौड़ता हुआ था, अब्बू आ गए, प्यार से आकर लिपट जाता है। कभी कभी बच्चे फोन भी करते हैं, अब्बू आना तो मिठाई लेकर आना, मेरे लिए खिलौने लेकर आना, फला चीज लेकर आना, चाहे बच्चा हो या बच्ची हो। जो साहिब औलाद हैं वो औलाद की जो है कदर समझते होंगे, औलाद की नेमत समझते होंगे, कितनी बड़ी औलाद नेमत है। तो वो बच्चे जब बाप का इस्तकबाल करते हैं घर के दरवाजे पर खड़े होकर, या कभी कभी बच्चे बाहर दौड़ कर आ जाते हैं, बाहर तक आ जाते हैं, अब्बू आ रहे हैं, दौड़ करके बाहर आ गए, बच्चा आखिर लिपट गया। तो घर में सुकून है, क्योंकि घर में सुकून का जरिया कौन है, बच्चा है, बेटा है, और सुकून का जरिया दूसरी चीज बीवी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुनिया कुल्लुहा मताउन व खैरु मताइ दुनिया अल-मरअतु सालिहा, पूरी की पूरी दुनिया फायदा उठाने की चीज है, नफा उठाने की चीज है, और सबसे ज्यादा नफा वाली चीज इस दुनिया के अंदर नेक बीवी है। हमारी माए बहनें भी इस प्रोग्राम में शरीक है, गौर करें, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक बीवी की तीन अहम सिफात का तस्करा फरमाया। अगर ये सिफत आपकी बीवी में है तो इंशाअल्लाह आपका घर जन्नत निशान होगा। नंबर एक, जब उसकी तरफ शौहर देखे तो मुस्कुरा कर इस्तकबाल करे। शौहर बीवी की तरफ देखे तो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आनी चाहिए, बीवी के चेहरे पर मुस्कुराहट आनी चाहिए, या बीवी शौहर की तरफ देखे तो शौहर के चेहरे पर मुस्कुराहट आनी चाहिए। आज क्या होता है कि आदमी मेहनत मजदूरी करके थका हारा परेशान दुनिया भर की मुसीबतों को झेलकर घर में आया तो फिर देखा गाल फूला हुआ है, चेहरा बिगड़ा हुआ है, गुस्से की बातें, शिकायत की बातें, शिकवे की बातें, इंसान और परेशान हो जाता है, डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, परेशानियों की वजह से वो आदमी मुस्तरिब हो जाता है। तो तीसरी चीज सुकून की जो जगह है वो कौन सी है, अपना घर। घर सुकून का जरिया है, बीवी है खिदमत करने वाली, बच्चे हैं खिदमत करने वाले, प्यार और मोहब्बत से बात करने वाले,
इसलिए रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में घर का भी तस्करा फरमाया। सूरह नहल की आयत नंबर 80 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वल्लाहु जाला लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, अल्लाह ताला ने तुम्हारे घरों को तुम्हारे लिए सुकून का जरिया बना दिया। घर सुकून का जरिया, आप बाजारों में होटलों में इधर उधर जाओगे आपको सुकून नहीं मिलेगा। इसलिए आपने देखा होगा कि जो लोग शाम को जल्दी घर वापस आ जाते हैं, अपने बच्चों में खा पी कर जल्दी सो जाते हैं, वो तंदुरुस्त रहते हैं, बीमार नहीं होते, अल्लाह ताला उनको सुकून अदा कर देता है। और जो देर रात को घर आते हैं या रात को आने में देर कर देते हैं, टाइम पे खाना नहीं पाते, बच्चों से अच्छे ताल्लुकात नहीं होते, बीवी से भी अच्छे ताल्लुकात नहीं होते, डिप्रेशन के शिकार होते हैं, मियां बीवी में झगड़े होते हैं, इसलिए आदमी को चाहिए कि रात को अपने घर जल्दी चला जाया करे। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ईशा की नमाज के बाद जल्दी सो जाए ताकि उसकी नींद भी पूरी हो जाए और उसके घर वालों को भी जो जरूरियात है वो भी पूरी कर ले। अल्लाह अकबर। नंबर 6, 6 सवाल यह है कि जिस्मानी सुकून किन चीजों में है, यह भी एक अहम बात है, बुनियादी बातें हैं लेकिन मैं आपके सामने जिक्र कर दूं। जिस्मानी सुकून 3 चीजों में है। नंबर 1, जिस्मानी सुकून हमें और आपको हासिल करना है तो हमें चाहिए कि ऐसा घर बनाएं जो घर गर्मी में ठंडक पहुंचाए और ठंडक में गर्मी पहुंचाए। ऐसे घर का इंतजाम होना चाहिए जो मौसम के हिसाब से बनाया गया हो, ठंडी में उसमें गर्मी का एहसास हो और गर्मी में ठंडक का एहसास हो, ऐसा बेहतरीन घर होना चाहिए। नंबर 2, अगर हम अपने जिस्म को सुकून पहुंचाना चाहते हैं तो दूसरी जिम्मेदारी हमारी यह बनती है कि हम अपना लिबास मौसम के हिसाब से बनवाएं। गर्मी का मौसम है तो काटन के कपड़े पहने, ठंडक का मौसम है तो लेनूल के कपड़े पहने, जैसा मौसम हो वैसे लिबास का इंतखाब होना चाहिए। अगर इसका इंतखाब आप करेंगे, मौसम के हिसाब से आप लिबास का इंतखाब करेंगे, इंशाल्लाह तो आप सुकून में रहेंगे। लेकिन आज फैशन का दौर है, फैशन का, ठंडी का मौसम में चुस्त कपड़े पहने जा रहे हैं, ठंडी के मौसम में बारीक कपड़े पहने जा रहे हैं, वो फैशन है, वही दिखावा है, नकाली है यहूद नसारा की। जबकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जिसने किसी भी कौम की मुशाबहत अख्तियार की उसका शुमार उसी में से हो जाएगा। देखा होगा कितनी खवातीन को या कितने नौजवानों को ठंडी के मौसम में उनका फैशन नहीं छूट रहा है, ठंडक लग रही है, ठंडक से गरगरा रहे हैं, बदन कांप रहा है, लेकिन वो स्वेटर पहनने के लिए तैयार नहीं है, शाल डालने के लिए तैयार नहीं, फैशन फैशन दिखावा। तो मौसम के हिसाब से लिबास होना चाहिए। नंबर 3, अगर हम जिस्मानी सुकून चाहते हैं तो हमें चाहिए, तीसरी जिम्मेदारी हमारी यह है, अगर हम अपने जिस्म को सुकून दिलाना चाहते हैं तो हमारी तीसरी जिम्मेदारी यह है कि हम मौसम के हिसाब से गिजाओं का इंतखाब करें। गर्मी के मौसम में ठंडी चीजें, ठंडक के मौसम में गर्मी चीजें जो बदन को गर्मी पहुंचाने वाली हो, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है, हमें तो जुबान की लज्जत चाहिए, हमें तो जुबान की लज्जत चाहिए। कितने लोग ठंडी के मौसम में ठंडी चीजें खाते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, बर्फ खाते हैं, ठंडा पानी पीते हैं, उनको जायका चाहिए, जिस्म का सुकून नहीं बल्कि जायका चाहिए, जुबान की लज्जत चाहिए। तो जुबान की लज्जत का एतबार करेंगे, मौसम के एतबार से खाना नहीं खाएंगे, मौसम के एतबार से पीना नहीं करेंगे, खाना पीना नहीं करेंगे तो आप बीमार हो जाएंगे। तो जिस्मानी सुकून के लिए तीसरी चीज क्या है, मौसम के हिसाब से गिजा का इस्तेमाल करना चाहिए। 7वां सवाल यह है कि जहनी और कल्बी सुकून किन चीजों में है। मैंने आपको इससे पहले आपके सामने जिक्र किया कि सबसे ज्यादा सुकून अल्लाह के जिक्र में है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अल्लज़ीन आमनू व तत्मइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। जो लोग ईमान वाले हैं, जो ईमान लाने वाले हैं, जो मोमिन हैं, उनके दिलों को अल्लाह के जिक्र से इत्मीनान हासिल हो जाता है। आगाह हो जाओ, अल्लाह के जिक्र से दिलों को सुकून हासिल होता है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया, अकीमिस सलात लिज़िक्री, मेरे जिक्र के लिए, मुझे याद करने के लिए 5 वक्त नमाजों को कायम करो। आप गौर कीजिए कि एक इंसान अगर नमाज नहीं पढ़ता अल्लाह को उतना याद नहीं कर सकता है, लेकिन जो नमाज पढ़ने वाला 5 मरतबा तो याद करेगा, हर नमाज की हर रकात में अल्लाह अकबर बोलेगा, हर रकात में सूरह फातिहा की तिलावत करेगा, कितना अल्लाह को याद करेगा, हर रकात में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहेगा।
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र में सुकून है, अल्लाह की याद में सुकून है। और दूसरा सुकून कहाँ है? दूसरा सुकून औलाद के अंदर है। मैं आपके सामने कुरान मजीद की एक आयत जिक्र करना चाहता हूँ कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम का तस्करा फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया बयान किया कि मूसा अलैहिस्सलाम को जब फिरौन के सामने लाया गया और वो संदूक खोल करके रखा गया, आसिया भी मौजूद थी, फिरौन भी मौजूद था, उसने चाकू या तलवार उठाया, तलवार उठाने के बाद उसने चाहा कि इसको कत्ल कर दूं, मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करना चाहता था, उसको डर था कि एक बच्चा पैदा होने वाला है जो हमारी सल्तनत को, हमारी बादशाहत को ख़त्म कर देगा, इसलिए फिरौन के दिल में ये जज्बा पैदा हुआ कि कहीं ये बच्चा ही हमारी हुकूमत ख़त्म करने वाला ना हो, इसको लाओ मैं ज़बह कर दूँ, ख़त्म कर दूँ, इसका किस्सा तमाम कर दूँ। लेकिन एक बीवी से ज़्यादा शौहर के दिल की बात को समझने वाला कोई नहीं होता, शौहर के मिजाज को बीवी से ज़्यादा समझने वाला कोई नहीं होता। आसिया अलैहिस्सलाम, अल्लाह उन पर रहम फरमाए, करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, अल्लाह ने कुरान में मिसाल बयान फरमाई है कि अगर मोमिना बनना है तो जैसे आसिया ने मोमिना बनकर दिखाया वैसा दिखाओ, और जैसे मरियम ने मोमिनाना जिंदगी गुजार कर दिखाई वैसी मोमिना बनकर दिखाओ। आसिया अलैहिस्सलाम जो फिरौन की बीवी थी, फिरौन जुल्म करता था उनके साथ, उसने उन्होंने क्या कहा आप गौर कीजिए। कुरान मजीद की जो आयत मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, उस आयत के तस्करे से आपको ये पता चल जाएगा कि फिरौन इतना बड़ा बादशाह था, इतनी बड़ी दौलत का मालिक था, इतनी बड़ी सल्तनत का मालिक था। वो कहता था अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ, मैं तुम सब लोगों का सबसे बड़ा रब हूँ, तुम हमको अपना रब कहा करो, इतना बड़ा बादशाह था। लेकिन सारी चीजें उसके पास मौजूद थी, लेकिन दिल का चैन मौजूद नहीं था, दिल का करार मौजूद नहीं था, दिल का सुकून मौजूद नहीं था। अभी मैं आपके सामने कुरान की आयत पढ़कर समझाऊंगा कि दिल का सुकून उसको नहीं मौजूद था, इसकी दलील क्या है, उसके पास दिल का करार नहीं था, इसकी दलील क्या है। इसकी दलील सूरह कसस के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाई है कि जब फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम को जो छोटे बच्चे थे कत्ल करना चाहा, तो आसिया ने कैसे रोका, तलवार नहीं छीना, लड़ने के लिए तैयार नहीं हुई, बल्कि एक छोटा सा जुमला कहा। अल्लाह ने कुरान में नकल किया है कि एक बच्चा कितना प्यारा होता है अपने बाप को, बच्चे से वालिदैन को कितना सुकून मिलता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया। وقالت امراة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا وهم لا يشعرون। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जब फिरौन ने मूसा को कत्ल करना चाहा तो बीवी ने कहा ला तक्तुलूहु कुर्रतु ऐनी ली वलक। सबसे पहले जुमला क्या कहा कि ऐ फिरौन सुन लो, ऐ फिरौन सुन लो, ये बच्चा हो सकता है मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक बन जाए। अल्लाह अकबर, कितनी बेहतरीन बात का हवाला दिया। आसिया अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, कुर्रतु ऐनी ली वलक, हो सकता है ये खूबसूरत बच्चा तुम्हारी आंखों की ठंडक बन जाए, हमारी आंखों की ठंडक बन जाए, क्योंकि उस वक्त फिरौन के पास कोई औलाद नहीं थी। और आगे कहा ला तक्तुलूहु, उसको कत्ल ना करो, असायन फाला औ नत्तखिदहु वलदा, हो सकता है कि हमको ये बच्चा फायदा पहुंचाए और हम इसको अपना बेटा बना ले, किसी को पता भी नहीं चलेगा। अल्लाह अकबर, और कीजिए, यह है औलाद की मोहब्बत, और यह है औलाद के जरिए जो सुकून मिलता है। और रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में सूरतुल फुरकान में दुआ सिखाई है कि अल्लाह के जो नेक बंदे हैं अल्लाह से दुआ मांगते हुए कहते हैं रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन वज़अलना लिल्मुत्तकीन इमामा। ऐ परवरदिगार, हमको हमारी बीवियों के जरिया और हमारी औलाद के जरिया आंखों की ठंडक अता फरमा दे। तो औलाद में भी सुकून है, बीवी में भी सुकून है, जैसा कि मैंने जिक्र किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया वन मिन आयातिही अन खलकलकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह की निशानियों में से है कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी ही जिंस से तुम्हारे लिए बीवियां बनाई हैं ताकि तुम सुकून हासिल करो, बीवी को शौहर से सुकून मिले और शौहर को बीवी से सुकून मिले। और कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक दुआ सिखाई है गम दूर करने की, टेंशन दूर करने की। वो दुआ कौन सी हम सबको याद है, यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मछली के पेट में पहुंचा दिया, रात की तारीकी है,
रात का अंधेरा है, समंदर का अंधेरा है, मछली के पेट का अंधेरा है, ऐसे मौके पर उन्होंने अल्लाह से दुआ की। क्या दुआ की? ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐ परवरदिगार, तेरे सिवा कोई माबूद हकीकी नहीं है। ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका, तेरी जात पाक है। इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, और मैं जालिमों में से हूँ। अल्लाह ने उनको गम से निजात दे दिया। इसी तरह एक दूसरी दुआ है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गम के वक्त पढ़ते थे, सुनन अबू दाऊद के अंदर अल्लामा अल्बानी ने सही करार दिया है, वो है अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशिकु बिही शैया। जब ज्यादा टेंशन हो जाए तो इस दुआ का इस्तेमाल करें आप, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशिकु बिही शैया। ए अल्लाह तू मेरा रब है, मैं तेरे साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। तो ये कुछ दुआएं हैं। उसके बाद आठवीं चीज ये है कि हम कौन सी दुआ मांगें। अगर हम दुनिया में सुकून चाहते हैं तो इन दो दुआओं का कसरत से इस्तेमाल किया करें। पहली दुआ क्या है? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। पहली दुआ क्या है? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ऐ परवरदिगार, हमको दुनिया की भलाई अता फरमा, आखिरत की भी भलाई अता फरमा दे और जहन्नम के अज़ाब से बचा ले। और दूसरी दुआ क्या है? रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अय्युन व जअलना लिल मुत्तक़ीन इमामा। ऐ परवरदिगार, हमको हमारी बीवियों के जरिए और औलाद के जरिए आंखों की ठंडक बना और हमको परहेजगारों का पेशवा बना दे। लेकिन आज क्या होता है, बहुत सारे लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत को दौलत के पीछे फरामोश कर देते हैं, नेक बीवी को दौलत के पीछे फरामोश कर देते हैं। जाहिर सी बात है कि आदमी नमाज नहीं पढ़ता, तिजारत में लगा हुआ है, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ए ईमान वालों, तुमको तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना कर दे। मालूम क्या हुआ, हम लोगों को सुकून क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि दौलत के पीछे हम इबादत को फरामोश कर देते हैं और दौलत के पीछे नेक बीवी के इंतखाब को फरामोश कर देते हैं। दौलत को चाहते हैं, नेक बीवी नहीं चाहते, और सुकून नेक बीवी में और नेक औलाद के अंदर है। उसके बाद मैं अपने मौजू को समेटते हुए आखिरी पॉइंट पर आता हूँ। नौवां मसला ये है कि एक आदमी है वो नमाज भी पढ़ रहा है, एक आदमी है उसकी बीवी भी नेक है, एक आदमी है उसके बच्चे भी नेक हैं, लेकिन इसके बावजूद उसको सुकून नहीं मिल रहा है। नमाज पढ़ता है उसके बावजूद सुकून नहीं है, बीवी भी उसके पास नेक मौजूद है उसके बावजूद उसको सुकून नहीं है, और इसी तरह से नेक औलाद भी उसके पास है फिर भी उसको सुकून नहीं है। अगर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, बीवी खिदमत करने वाली, बच्चे खिदमत करने वाले, नमाज भी बज़ाहिर सुन्नत के मुताबिक पढ़ता है, अगर सुकून नहीं मिलता है, इसका मतलब उसके सुकून की जगह खराब हो चुकी है, उसका दिल गंदा हो चुका है, उसके दिल पर गुनाहों का जंग चढ़ चुका है। जैसा कि रब्बुल आलमीन ने इरशाद कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। गुनाहों की कसरत की वजह से इंसान के दिल का सुकून अल्लाह ताला छीन लेता है। बीवी कितनी भी नेक हो, बच्चे कितने भी नेक हो, आप कितनी भी नमाजें पढ़ लें, लेकिन आपका दिल अगर सही नहीं है तो आपको सुकून नहीं मिलेगा। इसी तरह एक आखिरी सवाल यह है कि एक आदमी नमाज पढ़ता है, उसके पास बीवी है और उसके पास औलाद है और उसको सुकून नहीं मिल रहा है। आदमी नमाजी है, उसका दिल भी सही है, तकवा वाला, परहेजगारी वाला, तो हम यही कहेंगे उसके बीवी के अंदर खराबी है, अखलाक में खराबी है, किरदार में खराबी है, कैरेक्टर में खराबी है, औलाद की उसने सही तरबियत नहीं की। क्योंकि आदमी कितना भी परहेजगार हो जाए, कितना भी मुत्तकी हो जाए, कितना भी दीनदार हो जाए, कभी वो बीवियों के जरिए आजमाया जाता है और कभी औलाद के जरिए आजमाया जाता है, उसका सुकून और चैन खत्म हो जाता है। तो नेक बीवी और नेक औलाद का भी सही होना जरूरी है। और कभी कभी आदमी की नमाज के अंदर भी प्रॉब्लम होती है कि आदमी की नमाज मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक नहीं होती और वो जल्दी जल्दी नमाज पढ़ता है, इसलिए अल्लाह ताला उसको सुकून नहीं देता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन ये जो बातें हमने सुनी हैं और जो हमारे सामने जिन बातों का तस्करा किया गया है, रब्बुल आलमीन हमें उन बातों को सही मानों में समझने और उनके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन हम सबको तू दिल का और कल्ब का हकीकी सुकून अता फरमा, दुनिया में इज्जत अता फरमा, दुनिया में सुकून और इत्मीनान अता फरमा, और मरने के बाद हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। वा आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।